जी ये आ गया जी होममेड शामी सैंडविच। और ये जिस तरह का भी है, अब जो है ना आपने इसको कबूल फरमाना। तो ये है जी इसका, ओहो, शामी कबाब है और प्याज है, बारबेक्यू सॉस है, थोड़ी सी रेड चिली गार्लिक है और साथ में एग है लगा हुआ। वही एज इट इज़ जैसे बाहर होता है, बस घर में ज़रा थोड़ा ये है कि ज़रा उन्होंने इसे ज़रा सही तरीके से, मतलब वो जो शामी कबाब है उसे वो उसके साथ किया नहीं, जैसे उसके साथ मतलब वो मैश कर देते हैं किसी चीज़ की हेल्प के साथ, चमचे की या कोई बड़ा कोई इस तरह नाइफ़ वगैरह के साथ उसे जो है ना उसे स्प्रेड कर देते हैं पूरे उस पे पीस पे। तो खैर ये अब जो है ना अब मैं खाने लगा हूँ। तो बिस्मिल्लाह, चेक करें जी, आप इसका साइज़ चेक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई वाह, बहुत अल्लाह। शामी कबाब जो है ना इतना मज़े का है, चिकन शामी कबाब है और चिकन से भरा हुआ है, बहुत मज़ेदार, बहुत बढ़िया। आप भी ट्राई किया करें इस तरह की छोटी छोटी रेसिपीज़ जो है ना, घर पे खुद ट्राई कर लिया करें। बाहर से खाने से बेहतर है, एक तो साफ़ सुथरा बन जाता है और दूसरा ये कि आपके पैसों की भी बचत हो जाती है। बाहर 300 या 200 या 250 का जितने का भी एक मिलता है, घर पे आप उस तरह के 3-4 बना सकते हैं। जज़ाकल्लाह खैर।